हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ पार्त्यागी लेकर आया हूँ आपके लिए एक अच्छी सी वीडियो। ये जो वीडियो है आज एनसीएस के ऊपर है, नो कॉपीराइट साउंड्स। दोस्तों क्या होता है, जब हम वीडियोस अपनी यूट्यूब पर डालते हैं तो उसमें साउंड नहीं होती तो अजीब से लगता है ना। मेरे साथ हुआ है अक्सर ये। तो मैंने इसी के ऊपर एक वीडियो बनाई है, एनसीएस साउंड्स आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं विदाउट ईमेल एड्रेस वगैरह इस टाइप की डिटेल्स को बिना दिए। ठीक है, तो दोस्तों पहले क्या है, आपको स्नैपट्यूब डाउनलोड करना पड़ेगा। मैंने डाउनलोड कर लिया है, आप देख सकते हैं। जब वो डाउनलोड हो जाएगा तब आप उसको डाउनलोड कर फिर एक और ऐप है लार्क प्लेयर है। इसमें पहले आपको सारा प्रोसीजर आई है, मैं आपको खुद ही करके दिखा दूंगा। पर यार आप देखना, मैं भी एक एनसीएस की साउंड लगाकर आपको दिखाने वाला हूँ, अभी लगाऊंगा। देखो पहले तो इसको डाउनलोड कर लेना, यहाँ से बार बार आएगा पेज पर, तुम डाउनलोड कर लेना। ठीक है, देन जब इसकी लिंक आ जाएगी क्रोम में तब अब यूट्यूब से जाओ और जो एनसीएस साउंड चाहिए पहले सर्च करो, एनसीएस साउंड, एनसीएस नो कॉपीराइट साउंड्स। अब ये आ गया, ये जो सबसे ऊपर वाला चैनल है ये इसके सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स है मिलियंस में। अब आप देख लेना, इसमें कोई भी साउंड आपको अच्छी लगे पहले उसका नाम देख लेना। जैसे अभी दिखाता हूँ, नीचे है वो। जैसे ये है एलन वॉकर है, एलन वॉकर की स्पेक्चर। अब ये जो साउंड है इसको ध्यान से सुनना। तो गाइस ये जो साउंड है ना, अब इसको जहाँ मुझे डाउनलोड करना है तो मैंने स्नैपट्यूब खोला। सो वेट एंड वॉच। अब देखो स्नैपट्यूब खोल लिया। अब उससे मैं वो सर्च कर लूँगा एलन वॉकर स्पेक्चर। पहले लिखूँगा एनसीएस सॉन्ग्स, देखना एनसीएस सॉन्ग्स, देन एलन वॉकर, देन डैश लगा के वही नाम लिखना पड़ता है और फिर स्पेक्चर। अब उसी के रिजल्ट्स ये मुझे यहाँ दिखा देगा और मैं फिर यहाँ से डाउनलोड कर लूँगा। तो बस यही थी वीडियो। अब मैं भी अपनी एनसीएस की साउंड लगाने वाला हूँ और सुनते सुनते सब्सक्राइब ज़रूर कर देना यार। मेरा चैनल इतना बढ़िया चैनल है, तुम्हारे लिए इतनी अच्छी अच्छी वीडियो लाता हूँ, कुछ तो करो यार। Here we go.